This is fettuccine pasta. Okay, this one. Like a strips one. Yeah. ये लंबी लंबी प्लेटें जैसा पास्ता जो होता है ना, ये स्ट्रिप्स उस पे जाएंगी? पास्ता पे। अल्फ्रेडो पास्ता पे? Wow, that's so nice. The whole chunk? The whole. ये fillet पूरा? Fillet, yeah. आपने इसे ग्रिल किया है? अच्छा। First marinated and then grilled. जबरदस्त। Wow. फुल होगा ये? अच्छा, जबरदस्त। माशाल्लाह। थोड़ा सा मैं इसको प्यारा लगता है ऐसे। So nice, माशाल्लाह। Turn it in. Wrap it up.